वेलकम दोस्तों, जाहुल बाइक केयर में आपका स्वागत है एक और न्यू वीडियो के साथ। तो गाइस हमारे पास आई है पल्सर RS 200 सीसी। आज जो वीडियो का टॉपिक है भाई, पल्सर मिसिंग करती है बाइक, तो उसको हम प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं, कैसे स्टेप बाय स्टेप इसको हम चेक करेंगे और कैसे सही करेंगे, हम वीडियो में बताएंगे। फटाफट से वीडियो को करते हैं चालू। पल्सर RS आई है भाई, इसकी हमारे पास हमने जो है इसकी जो मोटर है, फ्यूल का जो प्रेशर था वो बहुत कम था। हमने इसमें मोटर डाली है, मोटर डालेंगे और इसमें गाइस मोटर जो होती है फ्यूल पंप की मोटर, वो KTM वाली भी लग जाती है और मोटर के साथ जाली ज़रूर डालें। और ये इसका स्पार्क प्लग है, NGK कंपनी का है। स्पार्क प्लग बिल्कुल ओके है। ये भैया हमारे पास मिस्त्री से आई थी गाड़ी। पहले तो भैया सर्विस सेंटर लेके गए थे, उनको 10,000 रुपये का खर्चा बता दिया। फिर हमने भाई बोला बहुत ही कम पैसों में काम हो जाएगा। फ्यूल पंप की मोटर और जाली फिटिंग कर दी थी, क्योंकि आप सबको पता है इसमें कपलर नहीं होते फ्यूल पंप की मोटर में। इसको सोल्डिंग ज़रूर करें, अगर हिलेगी तो सेम प्रॉब्लम रहेगी, गाड़ी मिसिंग करेगी, झटके मारेगी, गाड़ी बंद हो जाएगी, फिर बहुत देर में स्टार्ट होगी। इसको अच्छे से सोल्डिंग करके और इसको हम भाई फिटिंग करेंगे। ये देख सकते हैं फ्यूल पंप की जाली भी हमने नहीं डाली है इसमें, मोटर और जाली दोनों चीज़ आती है भाई इसमें, ठीक है। और इसमें एक रिंग लगती है, उस रिंग का विशेष ध्यान रखें, वरना आपका पेट्रोल लीक होता रहेगा और गाड़ी में थोड़ा रिस्क रहेगा भाई आग लगने का। तो फिटिंग करते समय बहुत ही सावधानी से फिटिंग करें। ये देखिए इसकी रिंग है, इसकी रिंग हम फिटिंग करेंगे और फिर इसको टंकी में फिटिंग करके इसका आपको गाइस प्रेशर चेक कराएंगे, इसमें कितना प्रेशर आना चाहिए। अगर हमें अपनी बाइक स्टार्ट करनी है, पल्सर RS हो, KTM हो, डोमिनार हो, कितना प्रेशर रहना चाहिए। कुछ मिस्त्री क्या होते हैं भाई, देखो अगर आपको इनका स्पोर्ट बाइकों का काम करना है, टूल हमारे पास पूरे रहने चाहिए। जैसे OBD स्कैनर होगा, फ्यूल पंप ग्रेज, जो फ्यूल पंप का प्रेशर है गेज आता है उसका चेक करने के लिए, उसको आप खुद से भी बना सकते हो। मैं आपको दिखाऊंगा वीडियो में उसको आप कैसे बनाओगे। तो गाइस फाइनली इसका अब प्रेशर चेक करेंगे। देखो प्रेशर होना चाहिए 30 और 40 के बीच में प्रेशर होना चाहिए। तो चाबी को भाई ऑन करेंगे। ये देखिए गाइस प्रेशर बिल्कुल प्रॉपर है, क्योंकि अभी इसमें थोड़ा पेट्रोल भी कम है, आधा पौन लीटर पेट्रोल। देखो 30 प्रेशर पूरा आ रहा है इसमें। पहले प्रेशर आ रहा था 10-15। तो भाई बाइक इतने पे स्टार्ट नहीं होएगी, बिल्कुल भी स्टार्ट नहीं होएगी, इस चीज़ का ध्यान रखें। और फ्यूल पंप बिल्कुल ना डलवाए, हमसे कांटेक्ट करें। ये देखो चाबी ऑन करेंगे, प्रेशर बिल्कुल बहुत ही ज़बरदस्त हो चुका भाई, ठीक है। चलो अब इसको स्टार्ट करके दिखाते हैं हम आपको, ठीक है भैया। और इसमें एक चीज़ और है गाइस, फिटिंग करते समय ये चेक कर लो कि कहीं से पेट्रोल वगैरह लीक तो नहीं हो रहा। तो गाइस इसमें हमने टंकी फिटिंग कर दी है, क्योंकि इसमें हमने फ्यूल पंप का काम करा है, फ्यूल पंप की मोटर डाली है। तो चलो चाबी को ऑन करेंगे और लेंगे स्टार्ट। बिस्मिल्लाह। ये देखो भाई गाड़ी बिल्कुल स्टार्ट हो गई है। तो गाइस इसमें पहले प्रॉब्लम क्या थी, बाइक स्टार्ट नहीं हो रही थी। इसका फ्यूल पंप का जो प्रेशर था वो 10 पॉइंट ही आ रहा था सिर्फ। तो भाई अगर आपकी पल्सर RS स्टार्ट ना हो तो सबसे पहले फ्यूल प्रेशर चेक करें। 10 या 15 आ रहा है तो स्टार्ट नहीं होगी, 30 और 35 के बीच में आना चाहिए तो बाइक स्टार्ट होगी, ठीक है। ये देखो बिल्कुल फर्स्ट क्लास बाइक स्टार्ट हो गई है। और ना ही अब मिसिंग कर रही, पहले मिसिंग कर रही थी भाई। देखो देख रहे हो भाई, पहले गाड़ी मिसिंग कर रही थी बहुत ज़्यादा, RPM 2000 से ऊपर नहीं जा रहा था भाई। ये देखो अब बिल्कुल बढ़िया हो गया, बिल्कुल फर्स्ट क्लास हो गई भाई, ठीक है। बिल्कुल ओके हो गई है भाई गाड़ी। तो गाइस अगर आपकी पल्सर स्टार्ट नहीं होती है, स्पोर्ट बाइक या KTM हो, डोमिनार हो, अगर आप हमारी शॉप पे विजिट करना चाहते हो तो गाइस हमारी जो शॉप है वो दिल्ली NCR पुल पहलापुर में है। अगर आपको फ्यूल पंप की मोटर चाहिए तो भाई हमसे कांटेक्ट जरूर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अगर फेसबुक पेज देख रहे हैं तो गाइस फॉलो ज़रूर करें, हमें बहुत सपोर्ट है आपकी। फॉलो करें भाई ज़्यादा से ज़्यादा और वीडियो को शेयर करें भाई। ये देखो बिल्कुल ओके हो गई है, बाइक स्टार्ट हो गई है भाई, बढ़िया एकदम, ठीक है। तो अब इसको फटाफट से फिटिंग कर देते हैं हम, ठीक है। तो गाइस आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। गाइस हमारे पास पल्सर जो आई थी भाई, ये मिस्त्री के पास से आई थी, स्टार्ट नहीं हो रही थी बाइक। कस्टमर इतना परेशान हो गया था बहुत ज़्यादा। उसने सर्विस सेंटर गए तो भैया उन्होंने 10,000 रुपये का खर्चा बता दिया कि भैया इसका पूरा फ्यूल पंप डलेगा। भैया ने हमारी वीडियो देखी, आए हमसे कांटेक्ट करा। भाई इसका जो फ्यूल पंप की मोटर है, सिर्फ मोटर ख़राब थी। तो गाइस आपको 8-10 हज़ार रुपये लगाने की ज़रूरत नहीं है, इसकी फ्यूल पंप की मोटर चेंज हो जाती है। तो भाई हमने इसकी मोटर चेंज कर दी है, आप देख रहे हो गाड़ी बिल्कुल स्टार्ट हो गई है। बाय। तो भाई ये पल्सर RS की एक ख़ास बात और बता देता हूँ मैं आपको। जब भी आप टंकी कवर लगाओगे ना, इसमें जो ये रबड़ होती है ये ज़रूर लगा दें।
अगर आपकी बाइक वाइब्रेशन कर रही है तो बाइक खुलवा के जल्दी चेक करवाइए, कहीं ये मिस्त्री ने काम तो नहीं कर दिया, रबड़ निकाल के तो नहीं फेंक दी। कुछ मिस्त्री क्या होते हैं, इनको निकाल के फेंक देते हैं और हमारी बाइक परेशान करती है, वाइब्रेशन करती है, बहुत ज़्यादा हम परेशान हो जाते हैं। ठीक है, तो इन रबड़ों को भाई ज़रूर लगाएं। टंकी फिटिंग करते समय ध्यान दें भाई कस्टमर, अपने मिस्त्री के पास जाओ अभी। अगर हेलो दोस्तों, पल्सर RS वाइब्रेशन करती है भाई, तो अपने मिस्त्री के को ये वीडियो दिखाओ जल्दी से जाके। और यहाँ टंकी की रबड़े होती है ना लगी हुई, यहाँ रबड़े निकाल के फेंक देते हैं मिस्त्री। बोलो भाई यहाँ की रबड़े लगाओ, वाइब्रेशन खत्म हो जाएगी। वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। फेसबुक पेज देख रहे हैं तो फॉलो करें, क्योंकि काम की बात हम ही बताएंगे।